तो वाकई गाइस एक धमाकेदार तड़कता फड़कता और लड़कता वीडियो लेकर तो आज चेक करने वाले हम अपने ब्रीडिंग प्रोग्रेस। हमारे पंछिया कदाई बावले हो रहे हैं इधर उधर, तो चलिए चेक करते हैं हमारे ब्रीडिंग प्रोग्रेस। ये पहली मटकी में दिखा हमें एक अंडा डुबकता हुआ, ये हमें 3 बच्चे देखे लुढ़कते हुए, 2 बड़े 1 छोटे, एक येलो कलर और दोनों पता नहीं कौन से कलर होने वाले हैं गाइस। चलिए देखते हैं दूसरी मटके में। ये एक येलो और ग्रीन के फीमेल 4 अंडे लेकर बैठी हुई है, 4 अंडे चमकते हुए खूबसूरत से। ये हमारी और एक मटकी में 3 अंडे, तीनों अंडे फर्टाइल हैं गाइस। ये आगे हमें दूसरे मटके में यहाँ पर 6 अंडे दिखे गाइस, 2 इधर लुढ़कते हुए, 2 इधर साइड में, 2 उधर लुढ़कते हुए गाइस। 6 ही अंडे फर्टाइल हैं गाइस। चलिए चलते हैं। अरे गाइस यहाँ तो एक रेनबो और 3 बजी हमें दिखे, 2 ग्रीन, 1 येलो, 1 रेनबो, तड़कता भड़कता मस्त ब्रीडिंग प्रोग्रेस।